अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जनाब आज हम बनाने लगे हैं बहुत ही मज़ेदार कहवा। तो जैसा कि सब जानते हैं कि सर्दियों की आमद है और इस कहवे की हम सबको तकरीबन रोज़ ही ज़रूरत पेश आएगी कि हम ये पिए और अपनी सर्दी को भगाएं। और साथ ही छोटे बच्चों के जो गले ख़राब होंगे, बड़ों के ख़राब होते हैं, तो उसके लिए ये कहवा जो है बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो चलें जनाब हम स्टार्ट करते हैं अल्लाह का नाम लेके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैंने एक सॉस पैन लिया है, इसमें मैंने तकरीबन 2.5 कप जो है वो पानी के डाल दिए हैं। और मैंने तकरीबन 2 कप बनाना है, तो इसके लिए मैंने एक आधा कप जो है वो एक्स्ट्रा डाल दिया है क्योंकि वो सूखता भी है। तो फ्लेम जो है वो मैं ऑन करती हूँ जी। तो फ्लेम हो गई हमारी ऑन। इसके साथ ही मैं आपको बताऊं कि इसमें मैंने क्या डालना है जी। ये चीज़ें मैंने डालनी है। देखिए ये मैंने लिया, 1 चुटकी सौंफ ली है, 1 टुकड़ा दालचीनी का लिया है, 7 से 8 जो है वो काली मिर्च साबित ली हैं, और 2 अदद मैंने हरी इलायची ली है और इसे मैंने थोड़ा कूट लिया ताकि इसकी जो अंदर की बीज है वो उसका असर जो है वो कहवे में हमारे निकल आए। अच्छा, कुछ पत्तियां मैंने लेमन ग्रास की ली हैं और तकरीबन ये आधी चम्मच जो है वो मैंने, छोटी चाय की आधी चम्मच जो है वो मैंने ली है सब्ज़ पत्ती। ठीक है, इन सब चीज़ों को मैं इसमें डालने लगी हूँ। अच्छा जी, और इसके साथ भी हम चीनी भी डाल देंगे। आप चाहे चीनी डालें, गुड़ डालें, जो चीज़ आप डालती हैं वो डालें। और एक और बात, अगर जो है आप चीनी भी नहीं लेना चाहती, गुड़ भी नहीं लेना चाहती, तो जब आप सर्व करने लगें कहवा तो आप उसमें शहद भी डालकर दे सकती हैं। तो यहाँ पे मैं ये 1 चम्मच जो है ये मैं डाल रही हूँ चीनी की। जनाब ये देखें इसमें कहवे में जो है वो हल्के हल्के उबाल आना शुरू हो गए हैं, बबल्स बनना शुरू हो गए हैं। तो अब हमारा काम शुरू हो गया है, अब हम इसे फेंटना शुरू कर देंगे इस तरीके से। हम इसे जितना अच्छा फेंटेंगे इसका कलर इतना ही अच्छा निकलेगा। ये कहवा जो है स्पेशल सर्दियों के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। आपको सर्दी से ये बचाएगा। बच्चों को जो नज़ले ज़ुकाम हो जाते हैं उसके लिए ये बहुत अच्छा है, मेडिसिन से ज़्यादा अच्छा है। बजाय आप मेडिसिन लेने के बजाय आप ये कहवा बच्चों को भी दें, ख़ुद भी पिएं, तो इंशाल्लाह ताला आप पूरी सर्दियां जो हैं आपको नज़ला ज़ुकाम और गले ख़राब की कोई शिकायत नहीं रहेगी। बस आपने इसे फेंटना है और देखिएगा माशाल्लाह इसका काफ़ी अच्छा सा कलर भी आ जाएगा और इसका जो है सारी ग़िज़ाइयत जो है चीज़ों की वो भी हमारे कहवे में शामिल हो जाएगी। अच्छा जी जनाब, इसमें एक और चीज़ हमने ऐड करनी है और ये है दिंदासा। ये दिंदासा है, छोटा सा टुकड़ा लिया है, ये मैं इसमें डालने लगी हूँ। ये जो है जब छोटे बच्चों का सीना जो है वो जाम हो जाता है, खड़ खड़ की आवाज़ें आती हैं, तो ये उसके लिए काफ़ी अच्छा है। इस दिंदासे से वो सारा जो है गंद बला जो होती है बच्चों के सीनों पे जमा हुआ होता है वो सारा निकल आता है। तो दिंदासा जो है वो लाजमी अपने कहवे में इस्तेमाल कीजिएगा, स्पेशली बच्चों के लिए, बड़ों के लिए भी बहुत अच्छा है ये। ये देखें माशाल्लाह इसमें कलर आना शुरू हो गया है। बहुत इसमें हमें ज़्यादा कलर देने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना हम करेंगे ताकि हमारा अच्छा सा कहवा जो है वो इन तमाम अशिया का अरक जो है वो हमारे कहवे में शामिल हो जाए। सिर्फ हमने फेंटना है इसे। जनाब ये देखिए माशाल्लाह से कहवे का बहुत अच्छा सा कलर आ गया है और तकरीबन मुझे बनाते हुए, इसको पकाते हुए तकरीबन 2.5 से 3 मिनट भी हो चुके हैं फेंटते हुए। तो बस अब जो है अब हम इसे चूल्हा इसका बंद कर देंगे और हम कप में डालेंगे इसे।
जनाब बस अब मैं चूल्हा बंद करने लगी हूँ और इसे हम कप में डालते हैं। जनाब अब हम डालने लगे हैं कप में कहवा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें हमारी सर्दियों की सौगात कहवा तैयार है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। इसे ज़रूर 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 सर्दियों में अपने बच्चों को और बना के दीजिएगा, ख़ुद भी पीजिएगा। इंशाल्लाह इसका बहुत फ़ायदा होगा। आप मुझे दुआओं में भी याद रखेंगी इंशाल्लाह ज़रूर। अच्छा, मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और फिर वही जुमला मुझे दुआओं में याद रखिएगा और अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह हम फिर मिलेंगे किसी और अच्छी सी रेसिपी के साथ जो आप सबको फ़ायदा दे। इंशाल्लाह इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।